हेलो एवरीवन, आज हम आप लोगों के लिए एक धमाका लेकर आए हैं जो शायद आपको किसी ने अभी तक तो नहीं दिखाया होगा। आज हम आपको दिखाने वाले हैं। पहले एक धमाका कर देते हैं। अब आप देखिए आके S25 अल्ट्रा और S25 आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ एक्चुअल में लगता कैसा है ये S25, वो भी आइस ब्लू कलर का। देखिए कितना सुंदर कलर है और कितना सुंदर फ़ोन है। अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ S25 अल्ट्रा टाइटेनियम सिल्वर ब्लू कलर का। देखिए कितना सुंदर है। इसका एस पेन निकाल के दिखाते हैं आपको, वो भी आइस ब्लू कलर का, साथ में मैचिंग दे रखा है। कितना सुंदर फ़ोन है।